कफ सिरप से बच्चों की जान चली गई। पता चला उस कफ सिरप में एक ऐसा केमिकल है जो इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होता है, मसलन पेंट में और भी बाकी चीजों में। आप भी कभी कभी खांसी में कफ सिरप पीते होंगे। अगर ऐसा है तो आप गलती करते हैं। ध्यान रखने की पहली बात यह है कि हर खांसी के लिए अलग कफ सिरप्स होती हैं। एक जैसी कफ सिरप हर खांसी में नहीं दी जा सकती। खांसी कई तरीके की होती है, सूखी, गीली, एलर्जिक, वायरल या बैक्टीरियल संक्रमण वाली। तो इन सभी के लिए अलग अलग दवाएं होती हैं। इसलिए किसी भी सिरप को सिर्फ नाम या ब्रांड देखकर खरीदने की गलती मत कीजिए। अगर बच्चों के लिए कफ सिरप ले रहे हैं तो देखना होगा कि कई बार बाजार में मिलने वाली कफ सिरप में ऐसे तत्व होते हैं जो बच्चों के लिए डेंजरस यानी पॉइजनस हो सकते हैं, जैसे सिडेटिव्स या अल्कोहल बेस्ड तत्व। अगर किसी वजह से सिरप लेना भी पड़े तो ये देखना चाहिए कि वो पीडियाट्रिक यानी बच्चों के लिए बनी है या नहीं, उसकी डोजिंग साफ यानी क्लियर लिखी है कि नहीं, उसमें किसी भी तरीके का कोई हार्मफुल केमिकल है या नहीं। लेकिन फिर भी सलाह यही दी जाती है कि डॉक्टर के बिना सलाह के कोई भी सिरप नहीं दी जाए। अगर सिरप लेने के बाद आपको उल्टी, चक्कर, नींद ज्यादा आना, सांस लेने में तकलीफ जैसी कोई प्रॉब्लम होती है तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि भारत सरकार ने बच्चों के लिए फिनाइलरेफ्राइन और क्लोरफेरेनिमाइन जैसे फिक्स्ड कॉम्बिनेशंस को 4 साल से छोटे बच्चों के लिए बैन कर दिया है।